जिम स्टार्ट किया है और सोच रहे हो कि प्रोटीन क्यों जरूरी है। हेलो दोस्तों, मैं आपका स्वागत करता हूँ एक बिगनर सीरीज के न्यू एपिसोड में। सिंपल सी बात है, प्रोटीन के बिना मसल बिल्कुल नहीं बनती है। वर्कआउट मसल तोड़ता है और प्रोटीन उसे ग्रो और रिपेयर करने का काम करती है। इसके लिए बेस्ट प्रोटीन सोर्स है फिश, एग, चिकन और वेजिटेरियन में तुम ले सकते हो मिल्क, दाल, पनीर, सोया चंक्स और टोफू भी। और याद रखो, प्रोटीन लेने से बॉडी हेवी नहीं होती है, स्ट्रांग होती है। डेली थोड़ा थोड़ा लो, कंसिस्टेंट रहो, रिजल्ट तुमको खुद देखने को मिल जाएगा। और ऐसे ही टिप्स के लिए मुझे फॉलो करना बिल्कुल मत भूलना।